आज इस वीडियो में पढ़ेंगे हम पशुओं की बोलियां। गधा। गधा जब बोलता है तो उसके बोलने को क्या कहा जाता है? रेंकना। और वो बोलता कैसे है? ढैंचो ढैंचो। चीता। चीता जब बोलता है तो उसकी बोली को बोला जाता है गुर्राना। घोड़ा। क्या करता है घोड़ा? हिनहिनाता है। तो घोड़ा की बोली होगी हिनहिनाना। ऊंट। ऊंट की बोली क्या होती है? बलबलाना। सांप की बोली को क्या कहा जाता है? फुफकारना। फुफकारना। मेढक। मेढक की बोली होती है टर्राना। भैंस। भैंस की बोली को क्या कहा जाता है? डकराना। गीदड़। गीदड़ की बोली को क्या कहा जाता है? हुआ हुआ। बिल्ली। बिल्ली की बोली को क्या कहा जाता है? बिल्ली क्या करती है? म्याऊ म्याऊ। तो बिल्ली की बोली क्या होगी? म्याऊ म्याऊ। हाथी। हाथी की बोली को क्या कहा जाता है? चिंघाड़ना। चिंघाड़ना। सुअर। सुअर की बोली को क्या कहा जाता है? हुरड़ हुरड़। हुरड़ हुरड़। गाय। गाय की बोली को क्या कहा जाता है? रंभाना। शेर। शेर की बोली होती है दहाड़ना। बंदर। बंदर की बोली होती है किटकिटाना। किटकिटाना। बकरी। बकरी की बोली होती है मिमियाना। कुत्ता। कुत्ता की बोली होती है भौंकना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस वीडियो को लाइक जरूर करें। और आपको कोई भी टॉपिक अगर समझना है तो आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं।